कैसा है? फ्लो इज व्हाट क्या? द इनकम्प्रेसिबल। फ्लो इज व्हाट कैसा है? इनकम्प्रेसिबल, यानी डेंसिटी आपकी जो है वो क्या है? कांस्टेंट है, यस और नॉट। माइक थोड़ा ऊपर कर लेते। अरे माइक तो ऊपर ही है, जितना पहले जो है जिस पोजीशन पे था उसी पोजीशन पे है मेरे दोस्त, ऐसे कैसे हो सकता है? अरे यस ना, दुर्गेश यादव जी, बैकबोन इक्वेशन ऑफ द एफएम सर जी, यस डेफिनेटली, यस एग्जैक्टली। एंड बाकी सब लोगों को आवाज आ रहा है क्या? मिस्टर लास्ट बेंचर जी को, एक तो तुम सबसे लास्ट में बैठते हो, अरे है कि नहीं? और फिर बोल रहे हो कि सर थोड़ा माइक ऊपर कर लेते हैं। तुम काहे, तुम जो है फर्स्ट बेंचर काहे नहीं बन जाते? एक तो नाम चेंज करो तुम सबसे पहले, फर्स्ट बेंचर बनो तुम, और जब फर्स्ट बेंचर बनोगे तो तुमको आवाज आएगा क्लियर। कमाल करते हो पांडे, हैं? बावला हो रहा है मिस्टर लास्ट बेंचर, यू पीपल आर गेटिंग? अरे बोलो, एक तो नाम चेंज करो, तुम्हारा नाम में ही लोचा है। लास्ट बेंचर तुमने नाम लिख रखा है, लास्ट बेंचर ना बनो, फर्स्ट बेंचर बनो, तो आवाज आएगा बहुत ही क्लियरली।